हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोग को साउंड ऑफ वॉवेल ए पढ़ाने जा रही हूँ, जिसे आप ध्यान से सुनेंगे और इसे समझेंगे भी। तो यहाँ साउंड ऑफ वॉवेल ए का साउंड होता है ए। आप जानते हैं कि 5 लेटर्स इंग्लिश अल्फ़ाबेट में 26 लेटर होते हैं, जिनमें 5 लेटर्स वॉवेल होते हैं। A, E, I, O, U, ये 5 लेटर वॉवेल होते हैं। तो आज मैं आपको साउंड ऑफ वॉवेल ए पढ़ाने जा रही हूँ। तो ए का साउंड होता है ए का साउंड होता है ए। और इसमें जितने भी वर्ड्स जो होते हैं साउंड ऑफ वॉवेल ए में, जो वर्ड्स हैं वो 3 लेटर वर्ड्स हैं और ये CVC बेस के वर्ड होते हैं। CVC बेस के वर्ड होते हैं। CVC यानी C मीन्स कॉन्सोनेंट, V मीन्स वॉवेल और फिर C कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट। यानी कि यहाँ देखिए, इसमें मैं आपको बता रही हूँ BAG, ब एग बैग। तो यहाँ पे B है कॉन्सोनेंट, ए है यहाँ वॉवेल और जी है कॉन्सोनेंट। तो यही हो गया कॉन्सोनेंट, वॉवेल और कॉन्सोनेंट। ब एग बैग, बैग मीन्स थैला, BAG बैग, बैग मीन्स थैला। ट एग टैग, TAG ट एग टैग। यहाँ देखिए ये है रैग, RAG र एग रैग, रैग मीन्स फटा पुराना कपड़ा। VAN यानी कि व एन वैन, व एन वैन। PAN प एन पैन, पैन मीन्स तवा। FAN फैन, फ एन फैन, फैन मीन्स पंखा। TAP ट एप टैप, TAP टैप, ट एप टैप, टैप मीन्स नल। CAP कैप, क एप कैप, कैप मीन्स टोपी, क एप कैप, कैप मीन्स टोपी। GAP गैप, ये देखिए GAP गैप। तो ग एप गैप, गैप मीन्स एक खाली जगह, रिक्त स्थान। ये दो के बीच में का जो रिक्त स्थान है इसे बोलते हैं गैप। कैट, CAT कैट, क एट कैट, कैट मीन्स बिल्ली। RAT रैट, र एट रैट, रैट मीन्स चूहा। BAT बैट, ब एट बैट, बैट मीन्स बल्ला। तो आइए मैं इसे एक बार फिर से आप लोग को बता दे रही हूँ। आप लोग ध्यान मैं फिर से एक बार इसके पढ़ के बता रही हूँ, आप लोग इसे ध्यान से सुनेंगे और मेरे साथ साथ ही बोलेंगे। देखिए फर्स्ट है BAG बैग, ब एग बैग, बैग मीन्स थैला। TAG ट एग टैग, RAG र एग रैग, रैग मीन्स रैग। VAN व एन वैन, PAN प एन पैन, पैन मीन्स तवा। FAN फ एन फैन, फैन मीन्स पंखा। TAP टैप, ट एप टैप, टैप मीन्स नल। CAP क एप कैप, कैप मीन्स टोपी। GAP ग एप गैप, गैप मीन्स रिक्त स्थान, ये रिक्त स्थान या खाली जगह। CAT का कैट, क एट कैट, कैट मीन्स बिल्ली। RAT र एट रैट, रैट मीन्स चूहा। BAT ब एट बैट, बैट मीन्स बल्ला। तो इसे आप लोग, ये जो भी वर्ड्स है इसे आप लोग अच्छे से याद करेंगे स्पेलिंग के साथ। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।